पॉलिटिक्स वाला, आओ राजनीति करें। मध्य प्रदेश में जहरीली कफ सिरप बैन किए जाने के बाद भी प्रशासन की नींद नहीं खुली। क्या प्रशासन और किसी बड़े हादसे के इंतजार में है? जब राज्य सरकार ने 4 अक्टूबर को जहरीली कफ सिरप बैन कर दी थी, इसके बावजूद भी प्रशासन ने उसी दिन राजधानी भोपाल के दवा बाजारों में इनको क्यों नहीं हटाया? 4 दिन बाद 7 अक्टूबर को प्रशासन जागा है और भोपाल में दवा बाजार में दबिश दी है। नमस्कार, आप देख रहे हैं पॉलिटिक्स वाला का द आरआर शो। मैं हूं राशिद और मेरे साथ हैं रचित। नमस्कार। छिंदवाड़ा में कफ सिरप के कारण बच्चों की मौतों के बाद अब प्रशासन की नींद खुली है। भोपाल के दवा बाजार में मंगलवार को यानी कि आज फूड एंड ड्रग्स एडमिनिस्ट्रेशन की टीम ने छापेमारी की है। सरकार ने जिन 2 कफ सिरप को बैन किया है, प्रतिबंध लगाया है, एफडीए की टीम ने दवा दुकानों पर पहुंचकर इन कफ सिरप की बोतलों को खोजकर जब्त किया। एफडीए की टीम ने सैंपल लिए, 10 बोतल को सील किया और बाकी 80 बोतल को भी जब्त कर लिया। कफ सिरप, रिलाइफ और रेस्फ्रेंस टीआर में खतरनाक केमिकल डाइथिलीन ग्लाइकोल की अधिक मात्रा पाई गई थी। रचित, 4 दिन तक फूड एंड एडमिनिस्ट्रेशन जो टीम है वो किस बात का इंतजार कर रही थी? राजधानी भोपाल में अगर कार्रवाई नहीं हुई, 4 दिन का इंतजार करना पड़ा। 4 तारीख को जो है बैन लगाया गया दवाओं में, उसके 4 दिन बाद 7 तारीख को टीम पहुंची बाजार में। ये अगर राजधानी भोपाल का हाल है तो दूर दराज के इलाकों में जिला लेवल पर क्या हालत हुई है? देखिए राशिद, 4 दिन पहले मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने स्वयं ट्वीट करके सभी को सख्त निर्देश दिए थे कि ये दवाएं बैन की जाती हैं प्रदेश के अंदर। उसके पहले कलेक्टर छिंदवाड़ा भी इस दवाओं को बैन कर चुके थे, लेकिन ये दवा जब छिंदवाड़ा तक पहुंच सकती है राशिद, तो और भी अंचलों तक पहुंच सकती है जो दूर दराज स्थित हैं। झाबुआ हो, अलीराजपुर जो आदिवासी बेल्ट है, वहां पहुंच सकती है। छोटे छोटे गांव कस्बों में पहुंच सकती हैं अगर वो छिंदवाड़ा तक पहुंच गई है दवा। लेकिन राशिद, सवाल ये खड़ा हो रहा है कि 4 दिन बाद क्या मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव की बात भी नहीं सुन रहे अधिकारी? जी, सवाल ये खड़ा हो रहा है। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव जो 4 दिन पहले ट्वीट करते हैं, उसके बाद भी अधिकारी सोए रहते हैं राजधानी में। क्या राजधानी में भी यही हादसा कराना चाहते हैं मध्य प्रदेश के अधिकारी? सिर्फ एसी चैंबर में बैठ के हरा हरा दिखाने से कुछ नहीं होता है। साहब जागिए, आपके भी बच्चे हैं। 16 मौतें हो चुकी हैं छिंदवाड़ा में, आज एक और मौत हो गई राशिद। 17 मौतें हो गई हैं। बच्चे आपके भी हैं, हमारे भी बच्चे हैं साहब, हमें भी बख्श दीजिए। ये दवाइयां जो आप आज जाग रहे हैं नींद से, जब राजधानी के अंदर राशिद इतनी मात्रा में कफ सिरप मिल रहे हैं। अगर हम झाबुआ की बात करें तो झाबुआ अंचल, अलीराजपुर का जो अंचल है, मुझे ये समझ नहीं आता रचित, ये तो दवा बाजार की बात हुई जो मेडिकल स्टोर पे पहुंच गए हैं, जो डॉक्टरों के पास रखी हुई हैं, उनको कब पकड़ेंगे साहब? मध्य प्रदेश के अंदर तमाम ऐसे अंचल हैं जहां पर जाने में मुश्किल होती है राशिद जी। गांव ऐसे हैं जहां पर सड़कें नहीं है लेकिन दवाएं पहुंच रही है साहब, वहां कौन चेक करने जाएगा? जी। छिंदवाड़ा में जब इतना बड़ा, परासिया में इतना बड़ा हादसा हो गया, उसके बाद आपकी नींद नहीं खुली। 4 दिन बाद 4 तारीख को मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ट्वीट करते, तब आपकी नींद नहीं खुल रही है। तो कौन है वो आदमी जिसकी शय पर इस समय पूरा प्रशासन चल रहा है? सवाल यह है, स्वास्थ्य मंत्री जी कहां थे? सिर्फ धार्मिक आयोजनों में स्वास्थ्य मंत्री व्यस्त थे। राजेंद्र शुक्ल जी, नशीली कफ सिरप का जो सबसे बड़ा गढ़ है वो रीवा है। जागिए साहब, क्या करें हम लोग, आप बताइए आपको जगाने के लिए। राशिद, बात अपन झाबुआ अलीराजपुर की इसलिए मैं कर रहा हूं क्योंकि वो सबसे दूरस्थ इलाका है और सबसे आदिवासी बेल्ट है। जब वहां पर इस तरह की अगर दवाई पहुंच गई होगी तो वहां कौन चेक करने जाएगा? आज पूरे प्रदेश में चालू हो गया अभियान साहब। सीएम ने 4 दिन पहले ट्वीट किया, आज प्रदेश में चालू, राजधानी में आज आलम दिख रहे हैं साहब। एसी चैंबर से बाहर निकालिए ना अधिकारियों को। कलेक्टर ने कितने दिन पहले दवा को बैन कर दिया, उस दिन जबलपुर के अधिकारियों ने कार्रवाई की, क्यों नहीं उसी दिन पूरे प्रदेश में कार्रवाई कर दी गई?
क्या कलेक्टर अगर कोई दवा को बैन कर रहा है तो क्या ड्रग्स विभाग के अधिकारी पूछेंगे नहीं कि साहब क्यों बैन किया आपने? तो उसी दिन क्यों नहीं सारी जगह कार्रवाई की गई? क्या सिर्फ इसलिए बैठे थे कि और मौतों का आंकड़ा बढ़ जाए? साहब, सिर्फ और सिर्फ स्वास्थ्य विभाग का जो अमला बैठा हुआ है उसके लिए कुछ कहना भी दिक्कत में है राशिद, क्योंकि वो भगवान भरोसे है। बिल्कुल, इनके लिए शब्द नहीं है मेरे पास, क्योंकि ये भगवान भरोसे इसलिए चल रही है स्वास्थ्य विभाग क्योंकि ना इनका मुखिया देखने वाला, वो सिर्फ आपसी लड़ाई में व्यस्त है कि विंध्य का अंचल कहां हमारे हाथ से खिसक ना जाए। जनता की परवाह नहीं है किसी मंत्री को, जी, सिर्फ और सिर्फ अपनी राजनीति चमका रहे हैं। बिल्कुल। रचित, प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष जीतू पटवारी ने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर स्वास्थ्य मंत्री जो कि डिप्टी सीएम भी हैं उनसे इस्तीफे की मांग की है। पहले हम अपने दर्शकों को जीतू ने क्या कहा है, जीतू पटवारी क्या बोले हैं, वो सुनवाते हैं। मुख्यमंत्री जी, आप स्वास्थ्य मंत्री का इस्तीफा नहीं ले सकते हो, ये मुझे पता है। आपकी इतनी कुवत नहीं है, आपके पास इतना पावर भी नहीं है, पर पीएस स्वास्थ्य को तो हटा सकते हो। आप कमिश्नर स्वास्थ्य पे तो डिसीजन कुछ न कुछ ले सकते हो, ऐसे एज ए मुख्यमंत्री उस पर तो पनिशमेंट हो सकता है। ड्रग कंट्रोलर मध्य प्रदेश, उसको तो हिसाब पूछ सकते हो। आखिर स्पष्ट हो गया कि इस दवाई के कारण, इस डोज के कारण, उसके तत्वों के कारण बच्चों की मौत हुई, तो फिर मुख्यमंत्री ने इसका क्यों नहीं किया? और फिर अल्टीमेटली आगे भी दवाइयाँ सरकारी हॉस्पिटलों में बिकती है, जो सैंपल वहाँ जाता है वहाँ के जो डॉक्टर होते हैं वो वापस यहाँ भोपाल एक लैब में भेजते हैं कि इस पर्टिकुलर इतना लाट आया है दवाइयों का, तो इसमें से चेक कर लें। उसमें से कई रिजेक्ट होती है। हमारे मध्य प्रदेश में पिछले 3-4 साल से कोई दवाई रिजेक्ट ही नहीं। रचित, कांग्रेस ने सरकार पर करारा हमला बोला है। कांग्रेस ने, जीतू पटवारी ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कलेक्टर को हटाने, छिंदवाड़ा कलेक्टर को हटाने पर भी सवाल उठाए हैं। जिस कलेक्टर ने राज्य सरकार से 4 दिन 5 दिन पहले दवा को बैन कर दिया, जो सजग था, अलर्ट था, उसी को हटा दिया। सवाल उठाया है कांग्रेस ने। देखिए राशिद, सवाल जीतू पटवारी ने उठाया है। आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में जब मैं मौजूद था, जीतू पटवारी साहब कहा कि कलेक्टर को हटाना भी एक मंशा जाहिर हो रही थी, लेकिन जैसे जैसे मौत का आंकड़ा बढ़ रहा है राशिद जी, सवाल सही लग रहा है कि सही उठा रहे हैं जीतू पटवारी जी। लेकिन जीतू पटवारी से पूछना चाहूंगा मैं, और मैंने पीसी में ही पूछने की कोशिश की लेकिन वो जवाब नहीं दे पाए, कि जीतू भाई, छिंदवाड़ा आपका गढ़ है, कमलनाथ जी कहां हैं? जी, नकुलनाथ जी कहां हैं? इतना बड़ा हादसा हो गया छिंदवाड़ा में, 16 मौतें हो चुकी हैं, आज एक और बच्चे की मौत हो गई, लेकिन कहां है कमलनाथ जी? सिर्फ ट्विटर पे, सोशल मीडिया पे से सवाल पूछे जा रहे हैं। विपक्ष का काम है वहां जाकर लोगों की वो करना, साथ खड़े होना। आप गए, मिलके चले आए, लेकिन आपके वहां के नेता हैं कहां जीतू भाई? सवाल आप उठा रहे हैं, कलेक्टर को हटाया गया, स्वास्थ्य मंत्री का आप इस्तीफा मांग रहे हैं। स्वास्थ्य मंत्री की नैतिक जिम्मेदारी बनती है क्योंकि विभाग उन्हीं का है। बिल्कुल। कांग्रेस का काम है सवाल उठाना, लेकिन आपके ही लोग वहां नहीं है। आपके लोग जो कहते हैं कि ये मेरा गढ़ है, छिंदवाड़ा मेरा गढ़ है, कमलनाथ जी का गढ़ है, लेकिन कमलनाथ जी सिर्फ ट्विटर पर ही सीमित हैं। कहां है कमलनाथ जी? कहां है नकुलनाथ जी? जीतू भाई जवाब देंगे या नहीं देंगे इस बात का? बिल्कुल। नेता प्रतिपक्ष उमंग सिंगार ने भी पूछा है कि क्या स्वास्थ्य मंत्री के घर पर बुलडोजर चलेगा। पहले हम नेता प्रतिपक्ष उमंग सिंगार को सुनवाते हैं, क्या कह रहे हैं नेता प्रतिपक्ष इस मामले में। 72 घंटे के अंदर रिपोर्ट आना चाहिए। 72 घंटे के अंदर आपने क्यों नहीं रिपोर्ट ली? आपने क्यों आज 8 दिन 10 दिन लगा दिए? आज किसी की आप वहां पे गाड़ रहे हो, परिवार की इससे आप सहमति से भले निकाल लिया, लेकिन ये क्या है? मध्य प्रदेश को मुख्यमंत्री के नवजात बच्चों का कब्रिस्तान बनाना चाहते हैं। जब मरेंगे बच्चे, जब आप उनको कब्रों से निकालोगे। मैं समझता हूं कि ये मुख्यमंत्री असंवेदनशील है और गंभीरता नहीं है, तो मैं समझता हूं कि मुख्यमंत्री जी को इस पर तत्काल एक डॉक्टर के बजाय उस कंपनी में क्यों नहीं आपने केस दर्ज किया? जब तमिलनाडु कंपनी अगर वहां पे केस दर्ज कर रही है, आपने क्यों नहीं किया? आपको क्या प्रेम? क्या उप मुख्यमंत्री जी को प्रेम है? कब सिर्फ वहां सबसे ज्यादा बिकता रीवा के अंदर? उनकी क्या डील है उनकी बताएं मुख्यमंत्री जी। कब सिरप को लेके
क्यों आप आपके स्वास्थ्य मंत्री अपने रीवा के अंदर, जिले के अंदर कब सिर्फ बंदी करा पा रहे? सीधे वो सवाल कर रहे हैं। अब एक सवाल मुझे ये समझ में नहीं आता कि कांग्रेस इस पर राजनीति कर रही है या फिर अपना विपक्ष धर्म निभा देखिए, रही है। राजनीति की रोटियां दोनों ही पार्टी सेक रही। मैंने आपसे मैंने सवाल किया, मैंने क्यों नहीं कांग्रेस के बारे में जवाब दे रहा हूं, क्योंकि जिस तरह से राजनीतिक रोटियां सेकी जा रही हैं, मैं बार बार पूछ रहा हूं, विपक्ष आप अपने, चलिए मैं मानता हूं विपक्ष अपना धर्म उठा रहा है, राशिद धर्म निभा रहा है, लेकिन विपक्ष के नेता हैं कहां? जिनका गढ़ है, क्योंकि कांग्रेस में कहा जाता है कि छिंदवाड़ा का गढ़ कमलनाथ जी का, गुना का एरिया दिग्विजय सिंह जी का, बिंद चले जाओ तो कमलेश्वर पटेल और अजय सिंह जी का, यानी सब जगह बटे हुए। तो भैया बीजेपी सांसद कहां है इसमें, जिन्होंने बंटी साहू कहां है? क्या अपनी सरकार के लिए बंटी साहू जी सामने नहीं आएंगे? क्या छिंदवाड़ा की जनता जिन्होंने विश्वास जताकर आपको जिताया है, क्या उनका फर्ज नहीं बनता है सामने आना? करिए ना विरोध आके, क्यों नहीं वो विरोध कर रहे खड़े होके कि भाई ये गलत हुआ है, कार्रवाई होनी चाहिए? तब नहीं बोलेंगे कोई, सिर्फ राजनीतिक रोटियां सेकने का काम हो रहा है इस वक्त। राशिद, इस बीच में एक और हम आपको खबर दे दें कि जो डॉक्टर हैं, आरोपी डॉक्टर प्रवीण सोनी, उनके विरोध, उनकी गिरफ्तारी के विरोध में अब स्वर तेज होते जा रहे हैं। जो यहाँ पर जो एसोसिएशन है मेडिकल की, डॉक्टरों की, उन्होंने टीचर एसोसिएशन ने विरोध जताया है कि इसमें डॉक्टर कंट्रोलर विभाग के अफसर जिम्मेदार हैं। अकेले डॉक्टर को ही आरोपी क्यों बनाया जा रहा है? क्या ड्रग्स विभाग ने, जब यहाँ मध्य प्रदेश में जब कोई दवाई आती है, जितनी मुझे जानकारी है, कोई भी दवाई आती है उसके लिए पहले अप्रूवल लिया जाता है, तो क्या वो अप्रूवल सही था उस समय? एसओपी हर चीज की रहती है, लेकिन उसको फॉलो नहीं किया जाता। वही सिर्फ हरा हरा दिखा के राशिद, सिर्फ जनता को नियम सब बने हैं, लेकिन नियम इस चीज के भी बने हैं कि हरा हरा दिखाओ और चलते बनो। और इस तरह के जब मौतें होती हैं, इस तरह के जब हादसे होते हैं, तब समझ में आता है कि देखिए राशिद, कुएं में ही भांग घोली है, बस पूरा शाख पे उल्लू बैठा है। वही कहानी चल रही है, क्योंकि मध्य प्रदेश के अंदर इतना बड़ा हादसा हो गया, 17 बच्चों की मौत हो गई। लिटरली राशिद, मैं उन बच्चों को श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं आरा शो के माध्यम से, उनके परिवार के लिए ईश्वर से प्रार्थना करता हूं कि उनको शक्ति प्रदान करें। लेकिन मैं सवाल करना चाहता हूं दोनों पार्टियों से और उन अधिकारियों से, क्या आपके घर में बच्चे नहीं हैं? अपनी जगह उनको रखकर देखिए। आज मैं कल एक वीडियो जीतू पटवारी ने शेयर किया, एक छोटी सी बच्ची राशिद आरती कर रही है, जय गणेश गा रही है। उसकी यादें, अब उसकी माँ बाप की माँ की यादें में बस वही बसा हुआ है। जीतू पटवारी ने लिखा है अपने उसमें ट्वीट में कि उसकी माँ से जब उन्होंने मुलाकात की तो पिता यही कह रहे थे कि पापा मुझे घर ले चलो, पापा मुझे घर ले चलो। जब हॉस्पिटल में बीमार बच्ची थी, उसकी वीडियो देखकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए थे राशिद। और अभी भी जब मैं ये जिक्र कर रहा हूं तो रोंगटे खड़े हो। क्या दोनों ही पार्टियां सिर्फ ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम तक सीमित है? क्या आप लोगों का दायित्व तो नहीं बनता है, आप विपक्ष में हो या पक्ष में हो, कि आपकी जनता के लिए सारी सुविधाएं जो मिल रही हो सही हो? बिल्कुल। आखिरकार क्या चाहती है सरकार? क्यों नहीं अपना धर्म निभा रहे हैं स्वास्थ्य मंत्री? आप नंबर 2 की पोजीशन पे हैं राशिद। और नैतिकता, कुछ तो नैतिकता होनी चाहिए। सामने आई और कही हाँ मैं जिम्मेदार हूं। जिम्मेदारी तो लीजिए ना। कहां है प्रमुख सचिव? किसके बेहाथ पर वो ये दवा वहां पे पहुंची? कलेक्टर को कौन धमकी दे रहा था 150 बार फोन करके? साहब, ये कोई जवाब नहीं देगा राशिद पूरी जगह। बिल्कुल। कलेक्टर को उठाया, अगर उसने आपत्ति जताई थी, उसने सील लगाई थी, भाई साहब उठा के उसका ट्रांसफर कर दिया। क्यों? क्योंकि लोग फोन कर रहे थे, प्रेशर बना रहे थे। कौन है वो? जांच करिए ना। बिल्कुल राशिद, लेकिन सरकार के लिए मैं सिर्फ इतना ही कहूंगा, क्योंकि डॉक्टर मोहन यादव जो सीएम हैं मध्य प्रदेश के, आप संवेदनशील मुख्यमंत्री हैं। ये मध्य प्रदेश आपका परिवार है, इसका हर बच्चा आपके परिवार का सदस्य है। तो कम से कम उन बच्चों की तरफ थोड़ा सा देखिए और कार्रवाई करिए। अकेले इतने सी कार्रवाई पे नहीं होगा कि आपने वहां के जो छोटे लेवल के अधिकारी उन पे घास गिरा दी। क्यों नहीं प्रमुख सचिव पे कार्रवाई हो रही है? क्यों नहीं और बड़े अधिकारियों पे कार्रवाई हो रही है? क्यों नहीं आप अपने मंत्रिमंडल के मंत्री पे कार्रवाई कर रहे हैं? आखिरकार क्यों नहीं जिम्मेदारी तय की जा रही है सबकी? आप संवेदनशील मुख्यमंत्री हैं, आप मध्य प्रदेश के मुखिया हैं,
आपसे इतनी ही विनती है कि कम से कम इन बच्चों की मौत के जिम्मेदार दोषियों पर कार्रवाई करिए। और जिस तरह उमंग सिंगार ने कहा है कि क्यों नहीं बुलडोजर चलाया जाए, जब आप सब पर बुलडोजर चलाते हैं तो जिन्होंने जो इस के दोषी हैं, जो आरोपी हैं, उन पर बुलडोजर की कार्रवाई कब होगी? ये सवाल हम पूछेंगे और पूछते रहेंगे। और साथ ही साथ डॉक्टर मोहन यादव से यह भी कहेंगे कि जो गढ़ है इस नशीली कप सिरप का रीवा, वहां के लोगों पर कार्रवाई कब होगी? तो मामला बहुत संवेदनशील है, गंभीर है, लेकिन हम देख रहे हैं कि अभी भी जिम्मेदार जाग नहीं रहे हैं। जिम्मेदारी कोई नहीं लेगा और ना नैतिकता के आधार पर जिम्मेदारी ले रहे हैं। इस्तीफा तो बहुत दूर की बात है। सिर्फ राजनीतिक रोटियां सेकी जाएंगी राशिद। और ये देखा जा रहा है अगर मीडिया इतना मामला दबा दिया अगर मीडिया इस मामले को ज्यादा नहीं खींचेगा तो धीरे धीरे मामला शांत हो जाएगा राशिद। बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया। कमेंट कर आप भी अपनी राय, आप जो सोचते हैं वो हमें बता सकते हैं। नमस्कार। नमस्कार।